अगर किसी सज्जन को सांस लेने में दिक्कत होती है तो डॉक्टर उसे किस प्रकार सही करते हैं, आइए जानते हैं इस 3D वीडियो में, जो कि बहुत आसान है। इससे पहले हे भोलेनाथ, जो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करे उनके फैमिली में खुशियां भर देना। सबसे पहले मार्कर के द्वारा इस जगह को मार्क किया जाता है जहाँ पे कट लगने वाला हो, फिर स्केलपल की मदद से वहाँ पर काट दिया जाता है, फिर राइट और लेफ्ट साइड दोनों तरफ स्प्रेडर लगा दिया जाता है, फिर और एक लेयर को कट किया जाता है। ऐसे ऐसे करके 3 लेयर को टोटल कटा जाता है। फिर उसमें एक होल किया जाता है और उसमें पाइप डाल दिया जाता है, जो कि इस तरह से। फिर उस जगह को सिलाई मार दिया जाता है, बिल्कुल इस तरह से।